देखिए हमारे दोस्त हम लोग शादी पार्टी में आए हुए हैं, शादी खाने देखिए शादी की महफिल में बैठे हुए हैं, पूरा ग्रुप बैठा हुआ, हम लोग का पूरा ग्रुप पता लेके गए देखिए सब आगे देखिए आ रहा है, पीछे बैठ गया, हम लोग आगे चल रहे हैं। महफिल बहुत गर्म है, देखिए पूरा खानो खान चल रहा है, यहाँ तासिफ खाना का ही बात चल रहा है। बाकी के सब उधर लोग बैठा हुआ है।